सो ये हमारा जो है काचीगुड़ा, और कुछ बोर्ड यहाँ से क्या क्या मिलता है यहाँ पे। गेट नंबर 1 का बैक साइड। सो ये रही हमारी भारत की आधी जनता यहाँ पे सोती हुई रेलवे स्टेशन के बाहर। ये है गेट नंबर 2 जहाँ से टिकट काउंटर खड़ा किया जाता है।